हाय गाइस, ये है हीजूस होम स्टे जो कि है जोवाई में। हम लोग मौसम राम से जोवाई आए थे क्योंकि यहाँ कुछ टूरिस्ट प्लेस है एंड हमारा यहाँ पे नाइट स्टे भी था। उन टूरिस्ट प्लेस में से फर्स्ट प्लेस है ये क्रांगसूरी जो कि बहुत पॉपुलर है इसके क्रिस्टल क्लियर वाटर की वजह से, और बहुत अच्छा वाटरफॉल था। यहाँ पर कुछ कुछ फिशेस भी थी बट ये डीप भी बहुत है। लोग यहाँ पे स्विमिंग तो करें बट मेरे पापा ने मुझे जाने नहीं दिया। मेरे और मेरे भाई की लड़ाई कहीं पर भी हो सकती है और यहाँ पर भी हो रही है क्योंकि वो खुद का गॉगल लाता नहीं है और मेरा गॉगल मुझे छीन रहा है। ये तो गलत बात है ना, आप ही बताएं मुझे कमेंट्स में। एंड सबके सामने लड़ाई कर रहा है, सबको गुस्सा आ रहा है। और उसके बाद मैं अपने लिप्स पे ये ऑयल लगा रही थी क्योंकि मेरी लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई है एंड गर्मी बहुत लग रही थी तो थोड़ा फ़ैन से हवा कर रही थी। और यहाँ पर मैंने विंकी काऊ मिल्क जो भी था वो पिया था, बहुत ही अच्छा था वो। ओके बाय।